बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम बैक टू आवर चैनल माँ बेटी का किचन, जिसमें हम बनाने जा रहे हैं चिकन चीज़ सैंडविच। इसके लिए हमें जो अज्जात चाहिए 6 अदद अंडे, इसमें हम ऐड करेंगे 1 पाव चिकन बॉइल्ड और श्रेड किया हुआ, और 1 टेबलस्पून सुरख मिर्च, 1 टीस्पून नमक और हाफ टी स्पून काली मिर्च, 1 अदद टमाटर, 1 अदद शिमला मिर्च और 1 अदद प्याज। इनको हमने बारीक बारीक काट लेना है, और हाफ ब्रेड के स्लाइसिस और 1 क्यूब मोज़रेला चीज़। हम अंडों में ये सारी चीज़ें मिक्स करेंगे। तो हम डालेंगे चिकन, काली मिर्च और नमक, ये हम ऐड करेंगे। टमाटर, शिमला मिर्च, प्याज, सारी चीज़ें डाल के अब हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। तमाम इंग्रेडिएंट्स डाल के हमने मिक्स कर लिया है। अब हम इसके सैंडविच तैयार करेंगे। अब हम सैंडविच तैयार करते हैं, जिसके लिए हमने एक तवा लिया और इसके ऊपर हम डालेंगे ऑयल। आंच बिल्कुल स्लो रखनी है। ऑयल डाल दिया। अब हम इसके ऊपर डालेंगे अंडा। अंडा डाल के हम इसे फैला देंगे। आंच इसलिए स्लो रखनी है ताकि इसमें जो शिमला मिर्च, टमाटर, प्याज डाले हैं ये गल जाए। अब हम इसके ऊपर स्लाइस रखेंगे इस तरह, और साथ ही दूसरे थोड़ा सा प्रेस कर देना। अब हम इन स्लाइस के ऊपर चीज़ डालेंगे। चीज़ डाल के अंडे को इसके ऊपर रखेंगे। दूसरी साइड से भी। अब हम इस स्लाइस को इसके ऊपर पलट देंगे। अब हम इसे थोड़ी देर लो फ्लेम पे पकने देंगे ताकि जो चीज़ है वो मेल्ट हो जाए। अब हम इसकी साइड चेंज करेंगे। मीडियम ब्राउन होने तक हमने इसे पकाना है। दो से 3 मिनट पकाना है। ताकि जो इसके इंग्रेडिएंट्स हैं वो अच्छी तरह पक जाए। सैंडविच हमारा तैयार हो गया। ये देखिए मीडियम ब्राउन कलर आ गया है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट में बताइएगा, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना बहुत ख्याल रखें। ओके, अल्लाह हाफिज़।